डाउटनट ऐप पर आप पूछ सकते हैं कक्षा 6 से 12 तक के मैथ्स का कोई भी सवाल। ओके, सो हमारे क्वेश्चन में दे रखा है दैट सोहन बॉट अ सेकंड हैंड रेफ्रिजरेटर फॉर 2500, स्पेंड 500 ऑन इट्स रिपेयर्स एंड सोल्ड इट फॉर 3300। ठीक है, सो उसने कितने का खरीदा? 2500 का परचेज किया। ठीक है, उसके ऊपर रिपेयर्स कितने लगाए? 500, तो उसको टोटल कितने का पड़ा? 3000 का। ये इसका कॉस्ट प्राइस है। और उसने सेल किया 3300 पे, तो सेलिंग प्राइस आ गया 3300। सो ऑब्वियसली हमारा सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से ज्यादा है, तो उसको गेन हुआ। गेन कितना हुआ? 3300 माइनस 3000 विच इज इक्वल टू 300, तो उसको 300 रुपीज का गेन हुआ। ठीक है, अब हमें दे रखा है कि हमें गेन या लॉस परसेंट निकालना है। तो गेन परसेंट कितना होगा? गेन अपॉन कॉस्ट प्राइस। क्यों? क्योंकि उसने गेन किस पे किया? कॉस्ट पे किया, इंटू 100। तो ये हो गया 300 अपॉन 3000 इंटू 100। ठीक है, सो ये हो गया 10%। सो उसका गेन परसेंट आ गया 10%। डाउटनट ऐप पर आप पूछ सकते हैं कक्षा 6 से 12 तक के मैथ्स का कोई भी सवाल।